हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। स्वागत करते हैं आज के इस ब्लॉग में। और ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है सुबह की 10:30 बजे से और गोला पुल के पास से। और यह खतरनाक धूप है गोला का, बहुत ज़्यादा पानी है इस टाइम पे गोला पे। और मैं हूँ अभी गोला पुल पे और ना नीचे देखने में भी डर लग रहा है, इतना खतरनाक वाला हो रहा है पानी पानी। तो दिखाती हूँ मैं कैसा है इस टाइम पे, यहाँ पे कितना पानी है। तो ना कुछ लोग ना इसके आसपास नदी में अभी भी जा रहे हैं, मतलब लोग ना खुद ही रिस्क लेते हैं और उसके बाद ऐसी ऐसी घटनाएं होती हैं। अभी भी 2 लोग नीचे पानी के पास में थे, इतना ज़्यादा पानी है वहाँ पे और दोनों लोग उसके साइड में बैठे थे। और कभी भी पानी ज़्यादा आ सकता है, बहाव आ सकता है, उस चीज़ को ना कोई नहीं सोचता है और फिर ऐसी चीज़ें होती हैं और इतनी हो चुकी है हल्द्वानी में। तो सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आसपास ना जाएं, गोला पुल के आसपास। आप दूर से देखें लेकिन उसके आसपास नदी किनारे नीचे ना उतरें, प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है। तो देखिएगा कैसा है यहाँ पे। अभी ये है गोला का पुल और ना जो बहुत सारे लोग अभी आ रहे हैं, मतलब इधर देखने के लिए कि कितना पानी है, घूमने के लिए, क्योंकि आज मौसम एकदम साफ़ है। और नीचे देखिए इतना सारा पानी है गोला में। 2-3 दिन से ना बारिश हो रही थी, अभी तो बारिश फ़िलहाल रुक गई है आज। ये देखिए ऐसे नीचे लोग अभी भी जा रहे हैं यहाँ पे। इतना रिस्की है ना, थोड़ा सा भी पानी ऊपर से आया और ये सीधे बहा के ले जाएगा। पता नहीं क्यों अपनी जान पे रिस्क लेते हैं, क्यों ऐसा करते हैं। एनीवे, सबकी अपनी अपनी समझ है भाई, क्या कर सकते हैं किसी के लिए। देखिए इतना तेज़ बहाव है और पूरा मिट्टी मिट्टी हो रहा पानी, मतलब पूरी मिट्टी हो रखी है। मतलब ना दिख नहीं रहा पानी कैसा है, कलर कैसा है, क्योंकि मिट्टी से, रेत से पूरा भरा हुआ है। पर बहाव बहुत ज़्यादा है, इतना लग नहीं रहा है लेकिन बहुत ज़्यादा पानी है अभी, क्योंकि रेगुलर आजकल बारिश हो रही है और बहुत टाइम से बारिश हो रही है इस बार ना। मतलब गर्मियों से स्टार्ट हो गई थी और अभी भी बारिश होने में है। और ये प्यारा सा व्यू है, देखिए इतना अच्छा लग रहा है। बीच में पुल बना हुआ है और नीचे इधर साइड से गोला बहती है, तो ये ना बहुत सुंदर लगता है यहाँ पे। और आगे सारे पेड़, हरा भरा सा। और आज तो मौसम भी बढ़िया हो रखा है, बिल्कुल भी मतलब हल्की फुल्की धूप है, गर्मी है हल्का सा, लेकिन बहुत ज़्यादा। और मौसम खुला है ना, तो लोग भी आज घूमने के लिए इधर उधर जा रहे हैं, क्योंकि इतने दिनों से घर के अंदर ही अंदर रह के लोग भी बोर हो गए हैं। सभी लोगों के साथ होता है ये कि बारिश होती है ना तो फिर कहीं भी नहीं जा सकते। तो और यहाँ पे भी ना काफ़ी सारे लोग आए हुए हैं, घूम रहे हैं इधर साइड में। और यहाँ से व्यू भी बड़ा प्यारा दिखता है, तो सभी लोग इसलिए आते रहते हैं। और देखिए ऐसा कुछ गोला का नज़ारा है।